एक सुबह पहाड़ के ऊपर एक अनोखा बादल दिखाई दिया। वो बादल हाथी के आकार का था, लेकिन जैसे ही हवा चली वो बादल हिला नहीं बल्कि सांस ले रहा था। हिमू ने आंखें चौड़ी कर दी। अचानक बादल फटा और उसमें से निकला एक विशाल उड़ता हाथी, मेघ हाथी। उसका शरीर धुएं जैसा सफेद, बादल जैसा मुलायम और उसकी आंखें गहरी, शांत, समंदर जैसी नीली। उसके कान इतने बड़े थे कि हवा को पकड़कर पक्षी की तरह उड़ सकता था। उसकी पीठ पर नीली बिजली के निशान हल्के हल्के चमक रहे थे। मेघ हाथी जमीन पर आया और रोने जैसा आवाज की। हवा रुक चुकी थी। पहाड़ की चोटी पर एक भारी मशीन हवा के रास्ते को रोक रही थी। पक्षी उड़ नहीं पा रहे थे, बीज फैल नहीं पा रहे थे। जंगल भारी, बीमार, चुप था। उड़ता हाथी बिना हवा के उड़ नहीं सकता था। हिमू ने उसके माथे पर हाथ रखा। हाथी के शरीर से ठंडी हवा निकली, शांत, गहरी, दुखी। हिमू बोला, मैं हवा को वापस लाऊंगा, तुम तैयार रहो। हाथी ने धीरे से सिर झुकाया। उसकी आंखों में भरोसा था। हिमू पहाड़ चढ़ा। ऊपर पहुंचकर देखा एक विशाल धातु मशीन हवा की दिशा को रोककर उसे भीतर खींच रही थी। जंगल में हवा नहीं पहुंच रही थी। इससे पूरा पर्यावरण रुक गया था। हिमू ने अपना छोटा सा दीपक निकाला। उसकी मंद लौ हवा बंद होने से मुश्किल से जल रही थी, लेकिन धीरे धीरे लौ तेज हो गई, जैसे हवा बुला रही हो। लौ मशीन के अंदर की भरी हुई ठंडी परत को जला देती है। मशीन धीमी हुई, फिर बंद हो गई, फिर टूट गई। जैसे ही मशीन गिरी, पहले एक हल्की हवा चली, फिर दूसरी, फिर अचानक पूरी पहाड़ियों में तेज ठंडी हवा फैल गई। पेड़ हिले, पक्षी उड़े, धूल नाची और मेघ हाथी ने लंबी खुशियों भरी गर्जना की। हवा आते ही हाथी का शरीर चमकने लगा। उसकी पीठ पर बादल जमा, उसके पैरों के नीचे धुआं, उसके कान पंख जैसे बने और उसके आसपास हवा घूमने लगी। वो सिर्फ उड़ता हाथी नहीं, वो था हवा का रक्षक, स्काई गार्डियन एलिफेंट। हाथी हिमू के सामने झुक गया, अपना विशाल बादली सिर आगे किया। आओ। हिमू मुस्कुराया। उसने धीरे से उसकी पीठ पर चढ़ गया। उसकी पीठ मुलायम और ठंडी थी, जैसे चलती हुई हवा पर बैठा। मेघ हाथी ने धीरे धीरे हवा इकट्ठा की। उसके कान हिले, उसके पैरों के नीचे बादल घूमे और फिर वो उड़ान भर गया। हिमू की आंखों में चमक थी। पहाड़, जंगल, नदी सब छोटे दिखने लगे। हवा ठंडी, आकाश खुला और बादल उनके नीचे थे। फ्लाइंग एलिफेंट और हिमू आसमान की राह पर एक साथ उड़ रहे थे। नीचे पूरी धरती सांस ले रही थी और ऊपर मेघाथी मुस्कुरा कर कहता था, तू आकाश का दोस्त है।